हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब। झारखंडी ब्लॉगर में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज का दिन है बुधवार, तारीख है 18 जून 2025। आज जो सब्जी मंडी लगा था उसका नाम है बिजुपड़ा। और मैं बिजुपड़ा सब्जी मंडी का स्थिति बताऊंगा। उससे पहले मैं बता दूं कि बिजुपड़ा सब्जी मंडी सप्ताह में 2 दिन लगता है। एक बुधवार के दिन लगता है, एक शुक्रवार के दिन लगता है। सुबह का लगभग 5 बजे से ये सब्जी मार्केट शुरू हो जाता है। दोस्तों, ये मार्केट रांची से लगभग 40 किलोमीटर का दूरी में है और ये सब्जी मार्केट चानो थाना के अंतर्गत में आता है। सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पे 7 दिन में 7 दिन मार्केट लगता है। सालों भर लगता है मार्केट। किसी भी दिन, चाहे कोई भी पर्व त्यौहार हो, यहाँ पे मार्केट रुकता नहीं है। सालों भर मार्केट लगता है। और मैं आप सभी दोस्तों को बता दूं, मंडे और थर्सडे मतलब सोमवार और बृहस्पतिवार को लगता है मखमंदो सब्जी मार्केट। शनिवार, रविवार और मंगलवार को लगता है ब्राह्मणे सब्जी मार्केट। बुधवार आज के दिन और फ्राइडे मतलब शुक्रवार को लगता है बिजुपड़ा सब्जी मार्केट। कुल मिला करके 7 दिन में 7 दिन मार्केट यहाँ पे लगता है। सातों मार्केट 5 बजे से ओपन हो जाता है। अगर आप इस मार्केट में चाहते हैं कि सब्जी खरीदना, तो आपको 5 बजे से पहले सब्जी मार्केट में पहुँच जाना पड़ेगा। और यहाँ पे कैश लाना पड़ता है दोस्तों, किसी प्रकार का ऑनलाइन यहाँ पे नहीं चलता। यहाँ पे अगर आप बाहर से आते हैं, झारखंड से बाहर से आते हैं, तो आपका 2 रास्ता है। एक ट्रेन आ सकते हैं, एक बाई बस आ सकते हैं। और ट्रेन से आने पे आपको रांची जंक्शन में उतरना पड़ेगा और वहाँ से आपको ऑटो के माध्यम से आना पड़ेगा। और बस से भी आप उतरिएगा बस स्टैंड में, तो आपको वहाँ भी ऑटो मिल जाएगा और ऑटो के माध्यम से इस मार्केट में आप पहुँच सकते हैं। बाकी दोस्तों, आज मैं बता दूँ आप सभी दोस्तों की आज सब्जी का क्या रेट है, मार्केट का क्या स्थिति है, तो आप मेरे ब्लॉग में बने रहें। और जितने सारे न्यू दोस्त हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और पूरा वीडियो को देखें दोस्तों। कभी कभार अगर आप सब्जी मार्केट का वीडियो नहीं देख पाते हैं, तो आपको कुछ ना कुछ ऐसी जानकारी मिलेगी सब्जी मंडी को लेकर के, जिससे आपका नॉलेज बढ़ेगा। मैं आपको बता दूं, आज बारिश होने का वजह से मैं सब्जी मार्केट नहीं गया हूं, लेकिन सब्जी मार्केट में सब्जी का क्या रेट है ये डिटेल में पता कर चुका हूं। बारिश कल रात से ही बहुत ज़बरदस्त हो चुका है। कल रात से ही बारिश बहुत ज़बरदस्त हुई है यहाँ पे, और अभी तक बारिश हो ही रहा है, जिसका वजह से भी मार्केट नहीं पहुँच पाया। तो मार्केट का जो भी अपडेट था आ चुका है और मैं आप सभी दोस्तों को बता दूं मार्केट के बारे में। बारिश देख सकते हैं दोस्तों, किस टाइप से बारिश हो रखा है। बहुत ज़बरदस्त बारिश हो रहा है। यही वजह से मार्केट नहीं पहुंच पाए, बारिश का ही वजह से। तो सबसे पहले मैं बता दूं फूलगोभी का हालात बहुत ख़राब है। इस बारिश में कोई भी रिस्क नहीं ले सकता फूलगोभी ले करके। फूलगोभी आज 5 रुपये, 4 रुपये, 3 रुपये कोई पूछने वाला नहीं है मार्केट में फूलगोभी को, क्योंकि बारिश में अपना माल को बचाना इतना आसान नहीं है। माल खरीदने से ज़्यादा अहम होता है बचाना। इस टाइप का बारिश हो रहा है, जिसकी वजह से मार्केट बिल्कुल बाधित हो चुका है। मार्केट में सब्जी पहुंच नहीं पाया ज़्यादा, जो पहुंच चुका है उसको लेने वाले कोई नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं कितना बारिश हो रहा है। मूली आज मार्केट में 4 रुपये, 5 रुपये बिक रहा है दोस्तों। 5 रुपये भी कोई लेने वाला नहीं है मूली को। इतना मूली का रेट गिरा हुआ है आज, क्योंकि बारिश इतना ज़बरदस्त है कि वहाँ पे सब्ज़ी को लेने के बाद में किस टाइप से उसको रखें, किस टाइप से उसको बचाएं, ये परेशानी की बात है। व्यापारी तो सब्ज़ी ले लेंगे, लेकिन उसको ले जाना बहुत मुश्किल है आज के दिन में, क्योंकि बारिश बहुत ज़बरदस्त है। चारों तरफ से बारिश और किसी प्रकार का बारिश छूटने का नाम नहीं ले रहा है। दूसरी बात है, धनिया 70-80 का जा रहा था मार्केट में। डेली का धनिया 70 रुपये, 80 रुपये पर केजी के हिसाब से जा रहा था, लेकिन आज धनिया 5 रुपये, 6 रुपये धनिया है। क्योंकि बारिश इतना है कि धनिया को कौन लेगा भाई, सब्जी को कौन लेगा। अपने आप को बचाना मुश्किल है। सब्जी को ले जा करके कहाँ रखेगा। खुद को पहले बचाएगा लोग, तब तो सब्जी बेचेगा, तब तो पैसा कमाएगा। लेकिन खुद ही नहीं बचा पाएगा अपने आप को, तो सब्जी और पैसा क्या करेगा बताइए। जिसकी वजह से धनिया का भी बहुत हालात ख़राब है। आज टमाटर को लोग रोड में फेंक रहे हैं। मार्केट में टमाटर को लोग रोड में फेंक रहे हैं, क्योंकि टमाटर को लेने वाले कोई नहीं है। टमाटर भीग चुका है पूरी तरीक़ा से, और टमाटर को लेने वाला कोई भी बंदा नहीं है मार्केट में। भीगा हुआ टमाटर को वापस लाना इतना आसान नहीं है, तो लोग रोड में फेंक रहे हैं टमाटर को। इतना हालात ख़राब है मंडी का आज। सब्जी वाले सब्जी लेकर के क्या करेंगे, देख सकते हैं पूरा घनघोर घटा है, पूरा बारिश से भरा हुआ मौसम है दोस्तों। झारखंड में मानसून पहुंच चुका है और इतना ज़बरदस्त बारिश हो रहा है कि यहाँ पे जितने सारे सब्जी है, अधिकांश सब्जी महंगा होने वाला है, क्योंकि सब्जी ख़राब हो जाएगा बारिश में। मार्केट में कोई पूछने वाला नहीं है। लौकी 2 रुपये, 1 रुपये लौकी जा रहा है दोस्तों। नेनुआ 2 रुपये, 3 रुपये नेनुआ लोग ज़बरदस्ती दे रहे हैं, फिर भी कोई लेने वाला नहीं है। बंद गोभी 2 रुपये, 3 रुपये, वो भी बंद गोभी को कोई लेने वाला नहीं है। मतलब मार्केट का इतना हालात ख़राब है कि जितने सारे दोस्त सब्जी को लेकर के गए हैं वो पछता रहे हैं कि भाई क्यों सब्जी को लाए।
क्योंकि इतना ज़्यादा बारिश हो चुका है, इतना ज़्यादा बारिश हो रहा है, 1 मिनट भी बारिश यहाँ पे फुर्सत नहीं दे रहा है ताकि सब्जी को समेट सके लोग। तो इस टाइप का बारिश है, पूरा पानी से भर चुका है। अब पानी से भरने का वजह से जितना सारा सब्जी है वो ख़राब हो जाएगा, और ख़राब जब सब्जी हो जाएगा तो रेट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बारिश आप देख सकते हैं, कितना ज़्यादा मानसून है, कितना ज़्यादा बारिश हो रखी है झारखंड में। रांची, झारखंड की राजधानी रांची में बारिश के साथ हवा भी चल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, मैं छतरी लेके बाहर निकला हूँ, लेकिन यहाँ पे इतना तेज़ हवा चल रहा है कि छतरी संभालना मुश्किल हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं चारों तरफ बारिश ही बारिश, पानी ही पानी नज़र आएगा आपको। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होता है जो दोस्तों, ऐसा ही होता है, बहुत सारा ख़राब हो जाएगा और ख़राब सब्जी हो जाएगा। रांची का सब्जी बहुत महंगा हो जाएगा। बहुत बड़े बड़े बूंदे बारिश का हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं बारिश। और किसको किसको बारिश में मज़ा आता है ये ज़रूर बताएंगे कमेंट करके कि बारिश का मौसम किसे अच्छा लगता है, और बारिश के मौसम में क्या आपको मज़ा आएगा घूमने के लिए, चारों तरफ एंजॉय करने के लिए। क्या बारिश का मौसम अच्छा रहता है या नहीं रहता है, ये कमेंट करके ज़रूर बताएंगे आप। यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, ये है अनार, दूर से लगाए अनार को। और यहाँ पे उतना बेस्ट अनार नहीं होता है दोस्तों, लेकिन ये अनार लगभग पकने ही वाला है, और पकेगा तो खाने में भी मज़ा आएगा। कोई इसको निकाल लिया है 2-4 दाना। यहाँ पे बारिश हो चुका है, और मज़े की बात ये है कि बारिश जब हो जाएगा तो कि सब्जी भी नहीं बचेगा। एक और अनार का पेड़ है, यहाँ पे देख सकते हैं, पत्ता से ज़्यादा फल है इसमें। अंधेरा लग रहा होगा नहीं, लेकिन फल है। और जितना सारा सूखे हुए घास थे सब मुस्कुरा रहे हैं इस वजह से, क्योंकि बारिश हो चुका है। नहीं जाने का रीज़न आप समझ चुके होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कितना बारिश हो रहा है, मैं कैसे बाज़ार जाऊँ दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे बारिश, किसी बारिश की वजह से बाज़ार में 3-4 बार 5 बार मैंने बाज़ार जाने के लिए कोशिश किया, किसी प्रकार से मैं बाज़ार चला जाऊँ वीडियो बनाने के लिए, और आप सभी दोस्तों को सामने से लाइव अपडेट दूँ, लेकिन हिम्मत नहीं हुआ दोस्तों कि मैं बाज़ार जा कर के लाइव अपडेट आप सभी दोस्तों को दे सकूँ, क्योंकि बारिश इतना तेज़ हो रहा था कि हम निकल नहीं पा रहे थे। लगा कि एक बार भी अगर थोड़ा सा भी छोड़ेगा बारिश तो मैं चला जाऊंगा, लेकिन एक बार भी बारिश नहीं छोड़ा। यहाँ पे टमाटर लगाया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं ये टमाटर लगाया हुआ है, और फला भी ठीक है टमाटर। यहाँ पे देख सकते हैं, दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि मैं जूम करके बता नहीं सकता। एक हाथ में मोबाइल पकड़े, एक में छतरी पकड़े हैं, जिसकी वजह से दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, लाइट उट सब कटा हुआ है। यहाँ पे लाइट भी नहीं है, चारों तरफ लाइट कटी हुई है, क्योंकि बारिश में फोल्ड होते रहता है करंट का, जिसकी वजह से लाइटमैन सब काट देते हैं, क्योंकि ज़्यादा बड़ा खतरा ना हो इस वजह से। यहाँ पे थोड़ा देर बाद आप देखेंगे कि पूरा पानी से भर गया होगा चारों तरफ। आपको वो लाइव का मंजर भी दिखाएंगे। सीक्रेट का बात बता दूँ आप सभी दोस्तों का, आज मेरे घर में खिचड़ी बना है। और कितने ऐसे दोस्त को खिचड़ी खाना पसंद है ये कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। खिचड़ी बना है, अपने पसंद से बनवाया दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है मुझे खिचड़ी खाने में। तो सोचे कि आज बनवाते हैं खिचड़ी और खाते हैं बड़ा मज़ा से। अब आप भी बताइए कि खिचड़ी खाने में कितना मज़ा लगता है आप। झिम बारिश देख सकते हैं किस टाइप से बारिश हो रहा है दोस्तों चारों तरफ। ये है झारखंड का बारिश। जब बारिश होता है तो उफान आता है रोडों में। देख सकते हैं यहाँ पे नदी बह रहा है, चारों तरफ आपको नदी दिख रहा होगा, और थोड़ा देर में मैं नदी वाकई में दिखाऊंगा सभी दोस्तों को। आप बने रहेंगे मेरे यूट्यूब चैनल झारखंडी ब्लॉगर में, और जितने सारे न्यू दोस्त आएंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, और ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें। यहाँ पे देख सकते हैं ये नदी बह चुका है झारखंड की राजधानी रांची से महज 30 किलोमीटर का दूरी में। बाकी दोस्तों इतना बारिश है कि घर से निकल नहीं पा रहे हैं, बहुत दूर तक सोचे थे जाकर के आप सभी दोस्तों को नदी नाले दिखाऊं, कितना बारिश हुआ है, कितना पानी भरा है ये दिखाऊं, लेकिन हिम्मत नहीं हो पा रहा है। और बहुत बारिश हुआ है, मतलब बारिश बहुत ज़्यादा हुआ है यहाँ पे जहाँ पे हम रहते हैं रांची में। रांची से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी में जो ब्राह्मण सब्जी मार्केट है और बिजूपड़ा सब्जी मार्केट है, उसका बीचों बीच में रहते हैं। दोनों मार्केट मेरे घर से लगभग 10 किलोमीटर का पड़ता है। तो चलिए आज का वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर करिए। और दोस्तों कभी कभार मतलब डेली हम तो सब्जी मंडी का डायरेक्टली वीडियो बनाते हैं, उसको आप लोग सपोर्ट करते हैं, लेकिन कभी कभार जब मंडी नहीं जाते हैं कुछ अलग वीडियो बनता है तो उसे भी सपोर्ट किया करिए, ताकि मैं और बेहतर वीडियो बनाऊँ, अलग अलग सा वीडियो आप सभी दोस्तों को दिखाऊँ। तो आपका सपोर्ट का ज़रूरत है, आप सपोर्ट करेंगे तो बेहतर
तरीक़ा से वीडियो बनेगा और सही टाइम पे डलेगा। और इतना प्यार देते हैं आप सब दोस्तों, इसके लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत दिल से शुक्रिया, धन्यवाद। आज का वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए और कमेंट करके बताइए कि आपका यहाँ का स्थिति क्या है, आपके यहाँ मार्केट, आपके यहाँ सब्ज़ी का क्या रेट है अभी, और क्या बारिश हो रही है या नहीं हो रही है, ये सब बताइए कमेंट करके। और बाकी बेस्ट ऑफ लक। सो थैंक यू वेरी मच। फिर मिलते हैं एक बढ़िया सा वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद।